हेलो फ्रेंड्स, मैं पूनम सिन्हा अपने कुकिंग चैनल में आप लोग का स्वागत करती हूँ। यहाँ बना रही हूँ आलू और पटल की सब्ज़ी। पटल को जो है सो फ्राई कर लिए हैं, आलू डाल दिए हैं, नमक डाल दिए हैं। ये जो है सो मसाला तैयार करके रखे हुए हैं, हल्दी, मिर्च, लहसुन और प्याज टमाटर का पेस्ट है, मिर्च पाउडर, जीरा गोल मिर्च का पाउडर, धनिया पाउडर, सभी मसालों को इसमें डाल देते हैं। इसको जो है सो अच्छा से फ्राई कर देते हैं। तो देखिए आलू जो है सो एकदम बढ़िया से फ्राई हो गया है। पटल जो फ्राई करके रखे हैं इसमें डाल देते हैं, इसको मिला देते हैं। तो आप लोग हमारे वीडियो को कहाँ कहाँ से देखते हैं कमेंट ज़रूर कीजिएगा प्लीज़। सब्ज़ी को जो है सो इधर कुकर में पानी डाल दिए हैं, कुकर में पैक कर देते हैं सब्ज़ी को। थोड़ा हड़बड़ है, जल्दी जल्दी में मैं सब्ज़ी बना रही हूँ। इसको कुकर में पैक कर देते हैं। तो देखिए आलू पटल का सब्जी लाजवाब सब्जी बनकर हो गया है तैयार। तो ठीक है दोस्तों, फिर मिलते हैं अगला ब्लॉग में। बहुत जल्द बने रहिए।